स्टोरी टाइम एक छोटे से गांव में एक प्यारा सा लड़का रहता था जिसका नाम जैक था जैक न सिर्फ शक्ल से बहुत प्यारा था बल्कि इसकी मुस्कुराहट और नेक दिल भी लोगों को बहुत पसंद आते थे जैक हमेशा अपने दोस्तों के साथ खेलता रहता और दूसरों की मदद करने में कभी पीछे नहीं हटता था लेकिन जैक का एक और बहुत खास दोस्त था वो था इसका प्यारा सा बली का बच्चा जिसका नाम मीटर था मीटर एक छोटा सा बली का बच्चा था जिसकी खाल नर्म और सफ़ेद थी और उसकी आंखें बहुत बड़ी और चमकदार थीं जैक और मीटर हमेशा एक दूसरे के साथ खेलते रहते और दोनों के दरमियान एक खास किस्म की दोस्ती थी जैक हमेशा मीटर के साथ बातें करता और इसे प्यार से उठाकर अपनी गोद में रखता एक दिन जब जैक अपने दोस्त मीटर के साथ खेलने बाहर निकला इसने मीटर को देखा कि वो काफी देर से एक तरफ बैठा है और कुछ सोच रहा है जैक ने इसके करीब जाकर पूछा क्या बात है मीटर तुम आज कुछ उदास लग रहे हो मीटर ने आहिस्ता से जवाब दिया मेरे पीछे मेरी दम बहुत बड़ी हो गई है और जब मैं दौड़ता हूं वो हमेशा मेरे पीछे आकर मुझे पकड़ लेती है मुझे खौफ आता है कि कहीं वो मेरी हरकतों में रुकावट ना बन जाए जैक हंसते हुए बोला अरे तुम तो बहुत प्यारे हो तुम्हारी दम तुम्हारे जिस्म का हिस्सा है और वो तुम्हारे साथ चलती है ताका तुम्हें कभी अकेला महसूस ना हो फिर जैक ने मीटर की दम को हंसी मजाक से पकड़कर कहा ये तुम्हारी दोस्त है तुम्हारी मदद करने वाली मीटर हंसते हुए बोला हाँ तुम सही कहते हो जैक मुझे अपनी दम पर फखर होना चाहिए इस दिन के बाद मीटर ने अपनी दम को एक नए अंदाज से देखा और इसे अपनी ताकत समझा वो जैक के साथ और ज्यादा खुश होकर खेलने लगा जैक और मीटर की दोस्ती और ज़्यादा मज़बूत हो गई क्योंकि दोनों ने ये सीखा था कि हर चीज़ में